हेलो एंड वेलकम फ्रेंड, मेरा नाम है करण और आप सभी का मेरे यूट्यूब के चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि फ्रेंड्स आप अपने मोबाइल फ़ोन को जब भी टच करते हैं तो उस पर साउंड की आवाज़ आती है। जैसे फ्रेंड्स आप कुछ भी यहाँ पर ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर आपके जो टच करते हैं स्क्रीन उसका साउंड आता है। तो इस साउंड को आप कैसे बंद कर सकते हैं, चलिए आज की वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको इसके लिए सबसे पहले करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के अंदर आ जाना है। तो देख सकते हैं मैंने अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लिया है। मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर देने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढ लेना है, लिखा हुआ है देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पर कर लेना है क्लिक। जैसे आप इस पर क्लिक कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा टच साउंड्स, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है टच साउंड और उसी के बगल में जो उसका ऑप्शन है वो यहाँ पर ऑन है। तो आपका अगर ये ऑन है तो इसको कर देना है आपको ऑफ। देख सकते हैं मैंने अपने टच साउंड के जो ऑप्शन है उसको मैंने कर दिया है ऑफ। अब मैं अपनी स्क्रीन पर चाहे जब कहीं पर भी टच करूँगा तो यहाँ पर साउंड की आवाज़ नहीं आएगी। अब मैं अपनी स्क्रीन पर कहीं पर भी यहाँ पर टच करूँगा तो साउंड की आवाज़ नहीं आएगी। आप ऐसे ही बड़ी आसानी से अपनी टच स्क्रीन के साउंड को ऑफ बंद कर सकते हैं।